आलमीन वस्सलातु वस्सलाम सलाम रसूल करीम इससे पीछे पिछली जो गुफ्तगू है उसमें हमने ज़िक्र किया था कि किस तरह ये मुमकिन है कि कोई एक मॉल भी किसी मदरसे से उठकर इतनी ताकत हासिल कर ले कि वो स्टेट को चैलेंज कर देना किस तरह मुमकिन हो सकता है ये एक सवाल है जो जहन में पैदा होता है आप भी सोचे इस बात को सारी उम्र हो गई मेहनत मजदूरी करते करते ना फिर भी इस मुकाम पर इंसान नहीं पहुंचता या मुल्क में रहते हुए कि हम बैठ कर रोटी खा सकें जो इंसान कुछ नहीं कर रहे है, उनके पास ये लाखों करोड़ों के खर्च किस तरह होते हैं ना ये इस बात का मकसद किसी की तजलील नहीं है इस बात का मकसद हकीकत तक पहुंचना है कि किस तरह मुमकिन है मुल्क अजीज पाकिस्तान एक शिकार गाह है ना जैसे नेशनल पार्क बने हुए होते हैं जंगली जानवर हैं हयातियात हैं बड़े बड़े नवाबों की एक दफा सड़क से गुजर रहे थे किसी नवाब की स्टेट पे लिखा हुआ देखा कि शिकार गाह है उनकी ना पाकिस्तान एक शिकार गाह है यहाँ पर शिकार मौजूद है आपको होश्यार होना चाहिए आपको स्मार्ट होना चाहिए आप जो चाहे कर सकते हैं इससे कुछ अर्सा पहले ही मेरे ख्याल मैं पच्चीस तीस साल पहले ही लाहौर की एक मस्जिद में कोई इमाम साहब थे उसके बाद वो इतनी बड़ी ताकत बन गए कि वो भी जो है धरने देने लग गए और उसके बाद वो ऐसे के मुल्क में वापस नहीं आए किस तरह मुमकिन होता है कौन है कैसे करते हैं ये और इन सबको लिबादा उड़ाने के लिए छतरी मुहैया करने के लिए इसको रंग में ढलने के लिए दीन एक बेहतरीन तरीका है दीन की छतरी दीन का लिबादा दीन का शेल्टर बहुत आसान शेल्टर है और ये आज जलती पर तेल का काम करता है शेल्टर ना अगर कोई इसके अलावा आप अगर कोई किसी और के राउंड पर खड़े होंगे तो देख लिए इस वक्त क्या हो रहा है ना मगर ये जब लिबादा मोड़ लेते हैं इतनी ताकत आ जाती है उनके पास ना ये जो गैर मुस्लिमों को जलाया जाता है उन्हें पत्थर मार मार कर मार दिया जाता है किसी को भी कत्ल कर दिया जाता है जरा सी बात पर इन लोगों के वो, इसी किस्म का जो एटमोसफेयर है जो माहौल है ये ही लोग मुहैया करते हैं और फिर इन्हीं लोगों के इन करतूतों की वजह से उस मुल्क पर यह नाम आता है कि जो अकली हैं इनके साथ जुलम हो रहा है अंदाजा लगा दिए ये जैसे अपना मकड़ी का जाला नहीं होता जिसे वेब कहते हैं ना वेबसाइट ये खुद ही मारे भी है खुद ही लूटे सवाब ना करने वाले भी वही हैं करवाने वाले भी वही हैं और उसके बाद फिर इल्जाम आता है कि उस मुल्क में अकलीतों के साथ बिल्कुल सही बात है अकलीतों के साथ इसी तरह होता है किसी को भी आप कहें कि अल्लाह की शान में अल्लाह के की रसोल सलातम की शान में इसने यह कहा था सौ पचास डेढ़ सौ आदमी पहले ही तैयार हैं आपके पास आपने मरवा दिया उन्होंने ये ताकत अगर दीन का लिबादा नहीं उड़ा होता तो आपके पास नहीं आती कराची की बहुत बड़ी सियासी जमात जो अब टूट फूट का शिकार हो गई है एक दफा जब आपस में उनका तफरका हुआ तो एक दफा तो उसी पार्टी में दो गुरु बने बहुत बड़ी खून रेजी हुई उसके बाद फिर जो तकसीम हुई तो उन्होंने कहा कि नहीं नहीं ये तो अब इस पार्टी के नाम से नहीं आएंगे उन्होंने दीन का लिवादा ओढ़ा अल्लाह पर और अपने साथ दीनी जो है वो आ, क्या कहना चाहिए नाम भी लगा लिए ना और उसके बाद उनकी यकीन करें ये लंबी लंबी दाढ़ियाँ और ये डालों में भरे हुए हैं कलाशन कोफे लिए हुए हैं दाड़ियों वाले के पीछे कलाशनकोफ अल्लाहक अकबर अंदाज़ा लगा ये दीनदार भी हैं आलिम दीन कहला रहे हैं और आपके पीछे लश्कर चल रहा है कलाशन खोफली हुई अल्लाह अकबर भाई किस चीज़ का डर है अंदाज़ा लगाए ना भाई आप अल्लाह के रसूल सलातम जिनसे ज्यादा दुश्मन किसी के भी नहीं थे कभी ऐसा नहीं देखा कि साहब तलवार लिए व रसूल के साथ जा रहे हो कभी भी नहीं हो खुलफा राजदीन के पीछे कोई भी बाडी नहीं चलते थे ये बादशाहों की अलामत है सुल्तानों की अलामत है सलाम का जो असल टाइम खत्म हो गया उसके बाद फिर इसी रविश ने जो है वो परवरिश पाई है ना ये का काम है कि उनके पीछे उनकी गाड़ियों के पीछे दस्ते चल रहे हैं के ये है वो रंग जो कहीं बाहर से इस तस्वीर में रंग भरा जाता है आप ये सब गौर करने की बातें हैं आप गौर करें एक से दूसरे को बताए इस बात को तकरीबन चौबीस पच्चीस साल साल पहले की बात है ये देखिए अपने इस्लामाबाद को करु उन्होंने क्या कहना चाहिए यार कमाल बना लिया था कौन सी मस्जिद थी वो लाल मस्जिद थी या क्या मस्जिद थी जिसकी दुकान में घुस गए वो तब्लीग कर रहे हैं अंदाज़ा लगाओ ना कि यहाँ पर फोटो क्यों लगा हुआ है यहाँ पर औरतों के बाल क्यों काटे जा रहे हैं और फिर जब मुकाबला हुआ तो उसके बाद वो जो मुजाहिद इस्लाम थे वो बुऱा पहनकर भागे वहां से ना अंदाजा लगाया अपना वैसे इतने बड़े बड़े दीनदार है और जब भागे तो फिर वो बुरका पहनकर भागे लोगों की जहालत का अंदाजा लगाइए उनमें से एक मौलवी जो है वो मेरे ख्याल मुकाबले में मारा भी गया था एक पाकिस्तानी ने आकर मुझे बताया जही भाई उसकी खबर से तो खुशबू आती है इनराज जब इस किस्म के कम इलम लोग खुश फहम लोग उस मुल्क में होंगे तो इन भाइयों के लिए तो फैल डाई मोल के यार कि वो जो पुलिस मुकाबले में मारा गया जिसने जो है वो कमांडोज के साथ जंग लड़ी वो मारा गया तो उसकी खबर में सब खुशियां खुशबू के महके उठ रही है लपटे उठ रही है ये ये हाल है उस कौम का ना तो फिर किसी ने क्या खूब कहा था कि जब तक बेवकूफ़ जिंदा हैं अकलमंदों को कमा कर खाने की कोई जरूरत नहीं है यही वो पैगाम है जो मैं देना चाहता हूं इस जगह से कि हम अपनी तरफ सोचें एक दूसरे से अवेयरनेस पैदा करें कि भाई मतलब किस तरह मुमकिन है अल्लाह जन्नत में जगह दे सलीम सलीमुद्दीन एक मस्जिद के इमाम रहे यार जिस तरह सादगी से उन्हें जिंदगी गुजारी है उनकी औलाद ने भी कब्जा नहीं किया उन मस्जिदों पर उनकी औलाद भी अभी तक मेहनत मेहनत कशी है मौलवी मोहम्मद हसन के बच्चों को जाके देख लो अल्लाह जन्नत में जगा दे उस्मानिया सिंधी मस्जिद के इमाम थे मौलाना अब्दुल गनी उसके बच्चों का क्या हाल है यार हाँ कुछ अगर बच्चे खुशहाल हैं तो अल्लाह जन्नत में जगा दे मौलाना अब्दुल रहीम सिकंदरी के बच्चे कुछ खुशहाल होंगे भाई मगर वो भी ऐसे नहीं है कि डालो में उनके पीछे क्लाशन कोफे लोग लेके चल रहे हूँ ये तो मैं जहाँ पैदा हुआ उस माहौल को बता रहा हूं मैं देख ना हमारे यहाँ तो किसी मौलवी को इतनी ताकत नहीं हुई ये ताकत आम जो है ये उस मुल्क की पैदा की नहीं होती उस मलक में इस्तेमाल होती है जैसे मैंने कहा है कि मेरा मुल्क अजीज पूरी दुनिया की शिकार का है और शिकार करने के मुख्तलिफ तरीके हैं मुझे और आपको होशियार रहना है लोगों में तालीम की कमी है उन्हें बातों में समझाना है लड़ना की चीज नहीं है ये सवाल बहरहाल हम कहीं भी उठा सकते हैं कि किस तरह मुमकिन है यार एक आम माहौल इतनी बड़ी ताकत बन गया बैठा हुआ खा रहा है हजारों लोगों को ले गया महीने दो दो महीने खाने चल रहे हैं म्यूजिक पर अंदाजा लगाइए अलैहि वसल्लम से मोहब्बत के लिए मुंह से नहीं बोलते हैं ये म्यूजिक के जरिए कहा जाता है ना के कि लब है क्या अल्लाह ना अल्लाह ताला हमें आपको शूर दे उस मुल्क में पहले ही क्या क्या हो रहा है इनमें ही ऐसे ऐसे और नमूने जहन हमारे वसी होने चाहिए जो दीनदार हैं उनकी मदद करना हमारा काम है जो है उनकी रिस्पेक्ट करना हमारी जिम्मेदारी है दीन हमारा असासा है दीन की वरासत इन्हीं को पहुँची है भाई मगर इस तरह के जो कानून हाथ में ले हकूमतों को मजबूर करें हकूमतें क्यों गरगमाल बन जाती हैं इनके सामने अंदाज़ा लगाएं कौन सी ताकतें हैं ये अल्लाह ताली हमें और आपको फैमता फ़रमाएं कि इस किस्म के लोगों को देखे हम दीन अगर है तो भाई पहले उस इलाके में जैसे मैंने पिछली उस दवा में दीन किया कि आपके पूरे इलाके में दीन क्यों नहीं नजर आ रहा ना सबसे पहले पूरा मन जगह जो है वो अल्लाह के रसूल ने जब अपनी इस्लामिक स्टेट कायम हुई तो मदीना मुनवरा बना सबसे पहले वो स्टेट बनी या सबसे ज्यादा अमन अमान था तो जहां की इस किस्म के मौलवी उनके इलाकों में जाके देखो वो अमन अमान है इनका दीनी जज्बा क्यों नहीं बेदार होता जब अशिया की खाने पीने की चीजें लोगों की पहुंच से बाहर हो गई हैं इन्हें तो नहीं फर्क पड़ता ना कि आटा क्या किलो है इनके यहां तो करोड़ों रुपए पड़े हैं इनके अकाउंटों में इन्हें क्या पता बिजली का बिल देना क्या क्या मालूम क्या होता है इन्हें क्या पता चीनी की क्या कीमत है दूध क्या किलो है दूध पर सौ गुना टैक्स लगा दो इन्हें क्या है कभी बात नहीं होगी आप सुन ले मेरी बात को छोड़े ना इनका किसी के ख्याल बयान आया कभी कोई ना इनकी परेशानी क्या है फरासी फिकर इनके फरासी सफी इनकी परेशानी है अल्लाह अकबर मेरे भाई अल्लाह का अल्लाह ताला आपसे नहीं पूछेगा फरासी सफी का गजा के मामले में अल्लाह गजा वालों को हिम्मत दे उनके लिए आसानी पैदा फरमाए आपसे नहीं पूछा जाएगा जहां आप रह रहे हो वहां से पूछा जाएगा आपका कि पहले तो उस इलाके का बताओ फिर उस सूबे का बताओ फिर उस मुल्क का बताओ जहां के आप इमाम बने हुए थे जहां धरने देते थे आप उन लोगों के लिए उन लोगों को सहूलत पहुंचाने के लिए आपने हुकूमतों से क्या करवाया यहां दीन कहां चला जाता है आपका इसका मतलब है कि दीन का कोई खास एक नुक्ता है आपके पास जहां पर आप दीन इस्तेमाल करते हैं खोलिए आई ओपनिंग कहलाती है ये बातें सोचिए जरा इन बात पर ना कि मैं जहाँ पैदा हुआ हूँ पला पड़ा हूँ वहीं रहता हूँ वहाँ की परेशानी है मेरी परेशानी होनी चाहिए बजाय ये मैं शाहपुर में बैठ कर दुबई के में के लिए परेश हो के में क्या हो रहा है इस वक्त में तो इसका मतलब है कि हमारी डोरियाँ हमारे पास नहीं हो, होती कहीं और होती हैं भाई अल्लाह हमें फैम दे हमारी आंखें खोले हमारी उस मुलक की परेशानियाँ दूर करे उस मुल्क में रहने वालों के लिए अल्लाह ताला रास्ते आसान करे इसके लिए दो तीसरी जो इन इससे ज़्यादा वो नहीं करेंगे हम बात तीसरी ये करेंगे कि हम मुसलमानों से पाकिस्तान बनने के बाद मस्जिदों और दीन के बारे में क्या वो कोताही हुई है कि जिसका ये नतीजा आज हम भुगत रहे हैं इन शाला बात जब होगी दलील के साथ होगी ये ज़ाती तौर पर ना मैं उन साहब को जानता हूँ ना मेरी दीवार से दीवार मिली हुई है ना मेरे पास ज़मीनें थी कि उनकी ज़मीनों के पास हों ना मेरा कारखाना है जिसकी प्रोडक्ट में वो मेरा मुकाबला कर रहे हूँ मैं एक खौफ खुदा के खौफ से अल्लाह के खौफ से कभी भी इन शी जातियात पर नहीं उतरेंगे मगर जो बातें परेशान कुन होंगी उनके बारे में बोला जाएगा ये हमारी दीनी जिम्मेदारी है दीन हमें कहता है कि होशियार रहो ना तरनी वाला मत बनो किसी के लिए अल्लाह हमें और आपको कुरान और सुन्नत पर अमल करने की तोफ़ी अता फरमाए मेरा रंग मुझे और आपको वो फहम अता फ़रमाए कि हम अपनी चारों तरफ देख कर नतज अखज़ कर कर फैसला कर सकें कि हमारी चारों तरफ क्या हो रहा है और हमेशा हक़ का साथ देने वालों में अल्लाह मार हमें शुमार करे अब हम बला व आखिर दावाना आल्दुल्लबीआलम